तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। क्या एसिड रेन भी रियल में होती है? तो यस, उसके पीछे जिम्मेदार ये है सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड बारिश के पानी में घुल जाता है, सल्फ्यूरिक एसिड बना लेता है, और नाइट्रोजन ऑक्साइड नाइट्रिक एसिड बना लेता है, और ये न्यूट्रल पानी अब एसिड बन गया और एसिड बन के हमारे अर्थ के ऊपर गिरता है, जिसे हम बोलते हैं कि एसिड रेन हुई। एसिड रेन की पीएच होती है 4.2 से 4.4 तक, और एसिड रेन की वजह से हमें स्किन डिजीज और कैंसर हो सकते हैं, हमारी बिल्डिंग को नुकसान हो सकता है, हमारी खेती बाड़ी को नुकसान हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इंफॉर्मेटिव लगती है वीडियो तो लाइक और शेयर कीजिएगा।